नमस्कार। इस समय मैं नैनी ब्रिज पे हूँ। मेरे पास भी मतलब मैसेज भी आ रहे थे कि भाई जब मतलब सुनने में भी आ रहा था कि बाढ़ बहुत तेज़ बढ़ गई है, ये है वो है। इस समय मैं यहाँ पर हूँ, पानी वो जो आपको दिख रहा है ये यहाँ तक मीटर पानी आता है। और अभी मीटर में देखा जाए तो अभी 75 तक पहुँचा है। बीच में हाँ ये है कि भाई वहाँ तक सेकंड पिलर तक आपका पानी आ जाता है। और दोस्तों ये बहाव आज बहुत ज़्यादा तेज़ है। आज का अगर जल स्तर का हम देखें तो जो बहाव है मतलब पूछिए नहीं। बहाव तो है, अब कुछ ही दिनों के अंदर अंदर श्री बड़े लेटे हनुमान मंदिर जी का दर्शन हो जाएंगे, स्नान हो जाएगा।